MI Note 3 headphone problem. Icon. सेट को खोल के देखेंगे क्या हुआ है। देख सकते हैं इधर का जो कनेक्टर है वो नहीं है, फिर भी हेडफोन मोड आ रहा है। अब इसको चेंज करना पड़ेगा, नया लगाना पड़ेगा हेडफोन पिन। इसका पिन जो कनेक्टर है वो मार्केट में नहीं मिलता है, अवेलेबल नहीं है, तो मैं अमेजोन से ऑर्डर किया। ये देखिए मेरा पार्सल। तो ऑर्डर करने के बाद अभी आया। तो देख सकते हैं ये है इसका कनेक्टर। MI Note 3 का अमेजोन से ऑर्डर किया हो तो ये लगाना पड़ेगा। देख सकते हैं आप। पहले भी मोबाइल कोशिश कर चुका है, ठीक करने के लिए दिया था कस्टमर ने, तो हेडफोन बना नहीं पाया, तो दूसरा कनेक्टर लगाने से काम नहीं हुआ। तो अब ये देखिए पिन, तो ये भी लगाऊंगा। तो पहले इस मदरबोर्ड को यहाँ से खोलेंगे धीरे धीरे। देख सकते हैं आप। और देखिए बोर्ड, ये रहा पिन। इसको एक बार रीसोल्डिंग कर लेते हैं। अब इसको सोल्डिंग करेंगे। ऐसे सोल्डिंग करना धीरे धीरे, ठीक है। आप देख सकते हैं पिन लग गया। तो अपन इसको देखता है इसका हेडफोन प्रॉब्लम सॉल्व हुआ पे। तो सेट ऑन करके एक बार चेक कर लेंगे। तो देखिए आप लोग, क्या जो आइकॉन था वो हट गया क्या? हटा के नहीं हटा, जो हेडफोन का आइकॉन था, हेडफोन मोड आ रहा था। अभी ऑन करके चेक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स लोग, आप देख रहे हैं इसका हेडफोन मोड जो था, आइकॉन जो था वो रिमूव हो गया, वो हट गया जिसका जो हेडफोन कनेक्टर चेंज करने से। तो देख सकते हैं हेडफोन लगाने से भी हेडफोन कब चल रहा है। हेडफोन खोलने से रिमूव, आइकॉन रिमूव हो गया। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसका जो हेडफोन का पिन का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो कॉल से अमेजोन से खरीद के ले लेना।